हेलो फ्रेंड्स, तो आज हमारे पास एक है 3055 का एम्पलीफायर बोर्ड जिसमें 4 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। एक 2N3055 का, मतलब 3055 बोलते हैं इसको। तो ये तो बहुत पुराना ट्रांजिस्टर मतलब एम्पलीफायर बोर्ड है, जो कि पुराना टाइप का एम्पलीफायर में लगा हुआ रहता था। अब तो नया आ गया जो कि है 5200FR 2030 ये लगा हुआ रहता है। और इससे कंपेयर में और एक आता है जो कि असेंबली टाइप का। इसका अनबॉक्सिंग मैंने पोस्ट कर दिया, अभी इसका वीडियो मैंने दे दिया यूट्यूब में, तो मेरा चैनल में जाकर आप देख सकते हैं। तो इसको साइड में रख लेते हैं और क्या करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में इसका और इसका इन दोनों का कंपेयर करेंगे कि कौन सा अच्छा है, कौन सा अच्छा आउटपुट देता है और कितना मतलब साइज़ कौन सा, किसका कैसा साइज़ है और हीट ज़्यादा कौन सा होता है। ये सब टोटल डिटेल्स में अगला और एक वीडियो बनाएंगे। तो आज ये है हमारे पास 3055 का बोर्ड जिसमें इनपुट आता है कि 18018 और 5 एम्पेयर। तो हमारे पास क्या 18018 का ट्रांसफार्मर नहीं है, हमारे पास है फ़िलहाल के लिए 12012 का 5 एम्पेयर है। तो हम क्या करेंगे, इसको ही सप्लाई दे देंगे, क्योंकि 18018 देने से क्या होता है कि अच्छा से एकदम पूरा फुल आउटपुट निकलता है। लेकिन है हमारे पास है नहीं, तो हम इसी से काम चलाएंगे। ऐसा नहीं कि एकदम मतलब बुरा आउटपुट निकलेगा, अच्छा खासा आउटपुट निकलेगा। आप चेक कर सकते हैं, साउंड सुन सकते हैं, बाद में सुन लेंगे, बस आपको पता चल जाएगा। और इसके साथ साथ इसमें हमने ब्लूटूथ मॉड्यूल कनेक्ट करके रखा है। और इसके एक 2 चैनल के लिए बेस्ट ट्रैवल बेस। तो हमने क्या किया, इसमें 2 साइड वाला जो होता है ना पोटेंशियोमीटर, उसमें कनेक्ट कर लिया, बेस ट्रैवल दोनों कनेक्ट कर लिया। और वॉल्यूम हमने लगाया नहीं, यहाँ से वॉल्यूम कंट्रोल कर लेंगे। और इसे हम टेस्ट करेंगे किससे, जो हमारा, एक मिनट इसको साइड रख लेते हैं एक बार। ये देखिए, इससे हम इसको टेस्ट कर लेंगे एक बार, ठीक है। तो इसका अनबॉक्सिंग वीडियो तो मैंने अपलोड कर लिया, चैनल में दे दिया है, आप एक बार जाकर देख सकते हैं। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इसका दोनों कॉइल है, एक है ये वाला कॉइल और दूसरा है ये वाला कॉइल। डुअल कॉइल का है, डुअल वॉइस कॉइल का है ये। और ये 10 इंच का सबवूफर है फ्रीडो का। अच्छा खासा आउटपुट निकलता है, इसको एकदम पूरा वाइब्रेशन हो जाता है। और इसका क्या है 2+2 इंच वॉइस कॉल, 120+120 मैग्नेट है और 225+225 का आउटपुट है। तो सीरीज़ करने से 225 250 450 हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे इस और ये 3055 को एक बार ट्राई कर लेंगे। तो चलिए पूरा सेटअप कर लेते हैं एक बार। तो ऊपर का हमने कनेक्ट कर लिया। अब इसका क्या करेंगे कि इसका चैनल है, एक चैनल ले लेंगे। तो हम फिलहाल के लेफ्ट चैनल ले लेते हैं इसको यहाँ से हो गया। अब इसको क्या करेंगे, एक बार इसका पावर लगा देंगे। इसका मेन एसी करंट है, इसको लगा लेते हैं, स्विच ऑन कर देता है अभी। तो कनेक्ट कर दिया, ब्लूटूथ भी आ गया इसका। थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा लेते इसको। फुल कनेक्शन हो गया। इसको हम इस ऑडियो पे दे दिया, सबवूफर भी कनेक्ट कर लिया। तो हम एक बार पावर ऑन कर लेते हैं। FM mode। Bluetooth mode। तो ये है इसका मेन ऑडियो एम्पलीफायर, और उसके साइड में है उसका ट्रांसफार्मर, और एक ये है जिसका सबवूफर। तो हम इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे इधर उधर से, ठीक है। उससे पहले हम क्या कर लेते हैं, हाँ पहले एडजस्ट ही कर लेते हैं। अब इसको फिर से ऑन कर लेंगे एक बार, फिर से जैसे साउंड आ जाए। ब्लूटूथ मोड भी आ गया है, इसका सब कुछ ऑन है। तो हमें क्या करेंगे, वो ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेंगे। इसमें आ गया, नहीं दिखा रहा है अभी भी, अननोन डिवाइस, पता नहीं, BT-V9। तो BT-V9 से है, लैपटॉप से कनेक्ट कर लिया। अब एक NCS प्ले करेंगे, क्योंकि दूसरा गाना लगाएंगे तो कॉपीराइट हो जाएगा।
तो ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर लिया, यूट्यूब भी चालू कर लिया, एनसीएस भी एक लगा दिया। ठीक है, तो अब ये ब्लूटूथ कनेक्ट है, आप देख सकते हैं। फोकस हो जाए भाई थोड़ा सा, अरे छोड़िए उसको। तो ये है एम्पलीफायर बोर्ड और ये है इसका बेस जो कि फुल में है, और ट्रैवल ये भी फुल में है, और ट्रांजिस्टर वो है, बोर्ड ये है, ट्रांसफार्मर उस साइड में है। और इसे हम ऐसे में कनेक्ट कर लिया। इसमें एक नॉइज़ आ रहा है, देखिए देखिएगा, सुनिए आप, एक नॉइज़ मिल रहा है। ठीक है, तो ये भी कनेक्टेड में अभी सिंगल कॉइल में। ठीक है, अब 1 मिनट, आप ऐसा ना सोचे कि ये दूसरा वायर है वगैरह। तो ठीक है, ये सब कनेक्ट है, इसमें ही कनेक्टेड है, दूसरा कोई नहीं है। तो देखिए इसमें नॉइज़ भी आ रहा है। ठीक है, छोड़िए इसको। हम क्या करेंगे अभी, इसका जो बेस टेस्ट करेंगे। अभी साउंड कितने में है, अभी साउंड करीब 25 के आसपास। इसको हम क्या करेंगे, अभी प्ले करेंगे। ठीक है, अब ये तो गया सिर्फ 25 के आसपास में। ठीक है, और भी साउंड है। ठीक है, तो हम उसको प्ले करेंगे एक बार। अब टेस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा 50% साउंड में। ठीक है, 50%। अब देखिए, और इसका भी थोड़ा सा गाना पहले से लगा देते हैं। अब क्या हो रहा है कि थोड़ा सा साउंड थोड़ा सा फाट रहा है। ठीक है, क्योंकि इसमें क्लियरली नहीं निकल रहा है। अब साउंड फुल है, तो हम प्ले कर लेते हैं। मेरा डेस्क से इधर उधर सामान गिर रहा है। ठीक है, उधर से सामान बस गिरती जा रहा है, इतना ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है। ठीक है, मेरा डेस्क में, और साउंड अच्छा खासा ठीक ठाक यार, एकदम मतलब पूरा नहीं फट रहा है, थोड़ा बहुत फट रहा है, और साउंड अच्छा खासा आ रहा है। देखिए, मैं बेस थोड़ा सा घुमा दूँगा, एकदम घटा दूँगा, बेस एकदम लो कर दिया। आप एकदम क्लियर है, साउंड एकदम पूरा ठीक ठाक आ रहा है साउंड। अब जैसे मैं बेस बढ़ाऊँगा, सिर्फ बेस आ रहा है, साउंड थोड़ा सा सुनाई नहीं दे रहा है।